Hi, I am Sayyed Rashid. You are watching Ahle Bait High School and Junior College YouTube channel. Welcome to my video to all students as well as viewers. Today just we are continuing our class 6th, okay, mathematics and chapter number 5. And the name of the chapter is nothing but measures of lines and angles. So first we need to know the meaning of a lesson. What is measure, what is like line and what is angle. M-E-A-S-U-R-E. Measure is nothing but like to measure anything, that means to measure anything, okay. Measure is nothing but something you can measure. Lines, okay. Line is nothing but end line, end less, s-t-a-i-g-h-t, straight, thin, like you can say like endless, straight, thin structure you can say, or thin figure you can say, f-i-g-u-r-e, figure. So line is nothing but it is an endless figure going on, going on, going on. What is angle? Okay, a-n-g-l-e-s, angle. Here I am taking only angle because I am using word like singular. Here also I took the line itself, as you can see. So angle is nothing but space between two lines, s-p-a-c-e, space, b-e-t-w-e-n, between two lines, okay. Like example, I will going to give you, we have two lines with us, this and this. So in the space between them is nothing but called as angle. So as of now, you have to just write this when you are starting the lesson name. You have to put the chapter name like measures of lines and angle. Measure is to measure anything. Line, endless structure, sorry, endless straight thin figure. Angle is nothing but space between two lines. Once you have write this, you need to start exercise number 5.1. So before starting the exercise number 5.1, I would like to introduce few things which is related in your geometric box. That you have many things in your geometry box like scale, descale, divider, roller, compass, etc. Like pencil, rubber, gum, sharpener, whatever it may be. So in this chapter and in the chapters like construction of triangle, we might need geometry box. जैसा कि आप जानते हैं, मैं सैयद राशिद हूँ. हम जो आज पढ़ने जा रहे हैं, सिक्स्थ क्लास का मैथ्स है, चैप्टर नंबर 5, मेजर्स ऑफ लाइंस एंड एंगल्स. दैट मीन्स हम लाइंस और एंगल्स को मेजर कर रहे हैं. मेजर्स किसको कहते हैं? कोई चीज़ को नापना, वो मेजर है. लाइंस किसे कहते हैं? लंबा एक एंडलेस स्ट्रक्चर रहता है, उसको यूजुअली हम लाइन कहते हैं. एंगल इज नथिंग बट अगर कोई दो लाइन्स है, उसके बीच में खाली जगह छुट रही, यानी एम्प्टी स्पेस, या फिर स्पेस कह सकते हैं आप, उसको हम क्या कहेंगे? लाइक एंगल कहते हैं. तो एक्सरसाइज नंबर 5.1 स्टार्ट करने से पहले ज्योमेट्री बॉक्स आपको होना चाहिए. ज्योमेट्री बॉक्स में डिफरेंट डिफरेंट यानी कि इंस्ट्रूमेंट्स रहते हैं जो हम आपको यूज़ होते इस चैप्टर में, और आगे कंस्ट्रक्शन ऑफ ट्रायंगल रहता है उसके अंदर यूज़ होता है. तो देखिए, सबसे पहला सवाल हमारा है, गिव एनी 5 एग्जाम्पल्स ऑफ लाइन सेगमेंट्स ऑब्जर्व इन योर क्लासरूम. All the student and viewers, what is the difference between line and line segment? Line is nothing but a structure which is going straight, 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 straight. Line एक ऐसी चीज़ है जो सीधा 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 चले जाएगी. लेकिन line segment क्या रहता है? एक पर्टिकुलर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के बीच में जो लाइन रहती, उसे लाइन सेगमेंट कैसे है. जैसा कि हम यहाँ पे देख सकते हैं, एक लाइन के जैसा आपको दिख रहा, यहाँ पे अलग अलग पॉइंट्स बने हुए हैं. तो ए बी क्या हो गया? एक लाइन सेगमेंट होता, बी सी एक लाइन सेगमेंट होता. वैसे यानी कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के बीच में जो रहता है वो आपको बोल रहा. अब उन्हें बोला, गिव 5 एग्जाम्पल ऑफ द लाइन सेगमेंट ऑब्जर्व इन योर क्लासरूम. आपके क्लासरूम में आप जो भी लाइन सेगमेंट्स आप वो करते हैं, उसके 5 एग्जाम्पल देने के लिए बताया. इसका आंसर सिंपल रहेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते. अगर आंसर की बात करेंगे तो एक तो आपको रीडर में हिंट दे दिया, क्या दिया गया है? ई डी जी ई, एड्स ऑफ लाइक ब्लैक बोर्ड, ठीक है, बी एल ए सी के, ब्लैक बी ओ ए आर डी. सपोज ये हमारे पास एक ब्लैक बोर्ड है, कुछ इस तरीके से रेक्टेंगुलर रहेगा हमारे पास यूजुअली, तो हम इसको मार्किंग दे देंगे लाइक ए बी सी डी दे देंगे मार्किंग. तो उन्होंने बता रहे हैं, गिव एनी 5 एग्जाम्पल ऑफ लाइन सेगमेंट, कोई 5 एग्जाम्पल दे देंगे. और इधर से हम क्रॉस मार्क कर लेंगे, ए से लेके सी तक एक ले लेंगे, डी से लेके बी तक एक और ले लेंगे. तो ये पूरे आपको, ये बीच में आप चाहे तो ओ भी दे सकते. तो 5 एग्जाम्पल ऑफ लाइन सेगमेंट वाले तो सिंपल दे सकते आप, ठीक है. ए बी एक लाइन सेगमेंट हो गया, बी सी सेकेंड हो गया आपको,
सी डी थर्ड हो गया, अगेन डी ए आपको एक लाइन सेगमेंट बन गया, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे तो ए सी हमारे पास एक लाइन सेगमेंट बन गया, ये भी एक लाइन सेगमेंट है। और हमारे पास बी डी एक लाइन सेगमेंट बन गया, और ए अगर यहाँ पे पॉइंट अगर हम कंसिडर करेंगे तो लाइन सेगमेंट में ओ ए भी एक लाइन हो जाएगा, ओ बी ओ सी ओ डी और चैन। यानी कि हमारे पास सिर्फ फाइव एग्जाम्पल देने के लिए बताया गया, सिर्फ अगर हम एग्जाम्पल यानी ब्लैक बोर्ड के अगर एजेस को ही ड्रॉ करेंगे एंड उसको पॉइंट्स को नाम दे दिया जाएगा ए बी सी डी ऐसा, तो हमारे पास फाइव से ज़्यादा एग्जाम्पल हो सकते। जैसा और लिखा देता हूँ मैं आपको, ओ ए एक लाइन सेगमेंट होगा, ओ बी एक लाइन सेगमेंट होगा, ओ सी एक होगा, ओ डी एक लाइन सेगमेंट होगा। तो इस तरीके से हमारे पास इतने सारे लाइन सेगमेंट्स इसके फॉर्म हो गए। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन था। क्वेश्चन नंबर टू, मैं आपको क्वेश्चन और आंसर आपके स्क्रीन पे लगाता हूँ फ्यू सेकंड्स के लिए, और ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट रहेगा, मेरे ऊपर से जाएगा टेक्स्ट स्क्रीन, क्वेश्चन और आंसर आपको खुद से देख के लिख लेना है। सिंपल आंसर और क्वेश्चन है जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते, ठीक है। दिस क्वेश्चन माइट बी लाइक फ्यू सेकंड्स, यू नीड टू जस्ट पॉज दिस वीडियो एंड कॉपी क्वेश्चन एज वेल एज आंसर, ओके। सो यू कैन सी दिस इज एन ट्रांसपेरेंट लाइक अ थिंग विच इज गोइंग ऑन इन फ्रंट ऑफ मी, मेरे सामने आपको ट्रांसपेरेंट एक लाइन्स टेक्स्टिंग दिख रहे होंगे, वो आप कॉपी कर लीजिए। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू। नाउ क्वेश्चन नंबर थ्री की बात कर लेंगे। ऑलरेडी मैंने लिख दिया है क्वेश्चन नंबर थ्री, जैसा आप देख सकते हैं, मेजर ऑल द लाइन सेगमेंट, अरेंज इट इन असेंडिंग ऑर्डर। मीनिंग क्या है इसका, इसके अंदर कितने सारे लाइन सेगमेंट है उसको मेजर कर दीजिए और उसका यानी कि असेंडिंग ऑर्डर में लिखिए। सबसे पहले तो हम लाइन सेगमेंट, इसका भी आंसर वैसे तो यूजुअली रीडर में दे दिया गया है, फिर भी मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए ये एक लाइन सेगमेंट होती है आपको ए बी हो जाएगा, पहले हम ए से विथ रेस्पेक्ट टू ए करेंगे तो हमारे पास ए बी एक हो जाएगा, फिर उसके बाद ए सी हो जाएगा, फिर ए डी हो जाएगा हमारे पास, फिर ए ई हो जाएगा। तो ये ए के रेस्पेक्ट से इतने लाइन सेगमेंट हमारे फॉर्म हो गए। नेक्स्ट अगर हम बी से अगर हम देखेंगे तो बी सी हमारे एक लाइन सेगमेंट हो जाएगा, बी डी एक लाइन सेगमेंट हो जाएगा हमारे, और बी ई एक लाइन सेगमेंट हो जाएगा हमारे, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम सी से देखेंगे तो सी डी एक लाइन सेगमेंट है हमारा, और एक एक सी ई एक लाइन सेगमेंट है। अगर हम डी से देखेंगे तो डी ई एक लाइन सेगमेंट हमारा है। अब यहाँ पे एक बात बोलिए ऑल द स्टूडेंट एंड व्यूवर्स, ये जो डी ई है उसके बाद ई डी होता नहीं होता, ई डी एंड डी ई बराबर है। वेरस डी से अगर पीछे की तरफ गएंगे बैक की तरफ तो डी सी एक लाइन सेगमेंट है जो ऑलरेडी हमने सी और डी की शक्ल में ले लिया है। फिर डी बी, डी बी कोई लाइन सेगमेंट है क्या, देखिए बी डी की फेस यानी कि शक्ल में ऑलरेडी हमने ले लिया है। तो इतने सारे इसको लाइन सेगमेंट्स फॉर्म होते हैं ये क्वेश्चन के मुताबिक। अब आगे का जो वर्क है आपको खुद करना पड़ेगा रीडर में से देख के, ए बी की लेंथ, ये पूरों के लेंथा मेजर करना है आपको, यानी एक स्केल रखिए, स्केल रख के मेजर करिए, करके पूरों के लेंथा आपको अपनी तरफ से लिखना है। नेक्स्ट और एक एक क्वेश्चन है, जैसा कि आई थिंक ये क्वेश्चन मैं आपको पहले से, ये दो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर एंड क्वेश्चन नंबर फाइव आपके स्क्रीन पे लगाता हूँ। ये क्वेश्चन पहले आप फोर कॉपी कर लीजिए, फिर क्वेश्चन फाइव बाद में थोड़ा वीडियो को रिवाइंड करके कॉपी करना, ओके। तो नाउ द टाइम टू सी द क्वेश्चन नंबर फोर एंड क्वेश्चन नंबर फाइव ऑन योर स्क्रीन। होप यू हैव कॉपीड क्वेश्चन नंबर फोर, मेक श्योर कॉपी द क्वेश्चन नंबर फाइव वंस आई एक्सप्लेन क्वेश्चन नंबर फोर। जैसे ही मैं क्वेश्चन नंबर फोर एक्सप्लेन करूंगा उसके बाद करिए सॉल्व। गिवन हमको क्या दिया हुआ है, दो लाइन सेगमेंट्स दिए हुआ है, ठीक है, और एक ए बी है फर्स्ट वाली लाइन सेगमेंट, सेम हमारे पास और एक एक लाइन है ए बी, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते एक का मिड पॉइंट सी पे दिया यहाँ पे और दूसरे का यहाँ पे दिया। तो अब यहाँ पे ये जो दो लाइन्स है, दो अलग अलग पर्सनैलिटीज यानी दो अलग अलग जने सोच रहे हैं, एक श्वेता, ठीक है, श्वेता सोच रहे हैं कि मिड पॉइंट सी है, और एक एक रेशमा सोच रहे हैं। तो दोनों में से करेक्ट कौन है, तो यहाँ पे देखिए ए सी और सी बी का मिड पॉइंट, सही मिड पॉइंट कौन सा हो सकता, तो आप यहाँ पे देख सकते ये ए और सी, सी थोड़ा आपको ए की तरफ जो है यानी कि करीब दिख रहा, नियर दिख रहा, और बी से फार दूर दिख रहा, तो ये कभी भी मिड पॉइंट नहीं हो सकता। यहाँ पे आप देखिए ए सी और बी डी, ए सी और
बी सी एक ही दूरी पे है, सेम डिस्टेंस पे है, तो यहाँ पे मिड पॉइंट क्या होगा? तो करेक्ट मिड पॉइंट क्या है यहाँ पे, देखिए अपन आंसर ऐसा लिख सकते हैं, द करेक्ट मिड पॉइंट इन अबव केसेस इज रेशमा का, यानी कि रेशमा का जो है सही मिड पॉइंट आपको है। क्यों है, रीजन, रीजन की अगर हम बात करेंगे तो स्प्रिंग आर ई, एक सेकेंड मैं फिर से लिख देता हूँ, आर ई एस एच एम ए, रेशमा, ओके, हियर ऑल्सो आर ई एस एच एम ए। यहाँ पे रीजनिंग की अगर बात करेंगे तो बिकॉज, ओके, यहाँ पे देखेंगे बी ई सी ए यू एस ई, बिकॉज ए सी एंड बी सी और सी बी जो भी आप बोलें इस इक्वी डिस्टेंस, ई क्यू यू आई, इक्वी डी आई एस टी ए एन सी, दोनों भी एक साथ इक्वल डिस्टेंस पे है। तो ये हो गया आपका फोर्थ वाला। फिफ्थ वाला जैसा कि क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे मैं ऑलरेडी लगवा दिया था, तो उसमें करना क्या था आपको, तीन अलग अलग स्ट्रक्चर्स आपको बताए गए थे, ठीक है। फिफ्थ वाला सॉल्व की अगर हम बात कर लेंगे तो तीन अलग अलग स्ट्रक्चर्स आपको बताए गए थे, ठीक है। एक स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से था आपको, ठीक है, और एक एक स्ट्रक्चर आपको लाइक संदूक जैसा बताया गया था, ठीक है, और एक एक स्ट्रक्चर आपको अलमारी जैसा बताया गया। सिर्फ मैं एक रफली ड्रॉ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे बोल रहा कि इसका जो लाइन सेगमेंट्स है अलॉन्ग लॉन्ग एजेस, जो लॉन्ग एजेस है उसके लाइन सेगमेंट्स क्या है, तो पहले तो आपको नामा देना पड़ता है उसको, ये ए बी सी डी नाम दे दिया मैं इसको, यहाँ पे भी ए बी सी डी, ए बी सी डी, तो पहले आपको वो पॉइंटों को नेम्स देना है, नेम्स देके लॉन्ग एजेस पे जो दिख रहे हैं आपको लाइन सेगमेंट्स वो आपको नीचे मेंशन करना है। तो ये आपको खुद अपनी तरफ से करने की एक्टिविटी है, सो यू हैव टू डू बाय योर ओन, जस्ट आई सपोर्टेड यू के पहले आप इसको पॉइंट्स को नामा दे दीजिए, ए बी सी डी या फिर ए बी सी डी, ए बी सी डी नाम देके उस हिसाब से करना है। तो ये हो गया हमारा एक्सरसाइज नंबर 5.1, ये सिंपल फोर आपको फोर फाइव प्रॉब्लम्स रहे हैं रीडर में। नाउ वी आर जस्ट मूविंग टू द एक्सरसाइज नंबर 5.2, सो हियर आई थिंक आई डिडंट पुट लाइक एक्सरसाइज नंबर 5.1 हमारा हुआ कंप्लीट। तो अब हम ये क्या करेंगे, एक्सरसाइज नंबर 5.2 की तरफ जाएंगे, ओके। नाउ एक्सरसाइज नंबर 5.2, देखिए जैसा एक्सरसाइज नंबर 5.2 कराने से पहले एक इंपॉर्टेंट बॉक्स आपको शो कर रहा हूँ आपके स्क्रीन पे, लुक एट द स्क्रीन, जैसा आप स्क्रीन पे देख सकते हैं टाइप्स ऑफ एंगल्स और उसके मेजर बताया जा रहा है। टाइप्स ऑफ एंगल में देखिए जो पहला है जीरो एंगल है तो जीरो डिग्री मेजर होगा, राइट एंगल है तो 90 डिग्री मेजर होगा, स्ट्रेट एंगल है तो 180 डिग्री मेजर होगा, कंप्लीट एंगल आपको 360 डिग्री मेजर होगा। यहाँ पे आपको एक्यूट एंगल बताया गया है जो आपको 0 डिग्री से 90 डिग्री के बीच में मेजर हो जाएगा। फिर उसके बाद एक्यूट के बाद आपको और एक एक एंगल बताया गया है जिसको हम ऑब्ट्यूस एंगल कहते हैं, जो 90 डिग्री से 180 डिग्री के बीच में मेजर यानी कि मेजर होगा। फिर आखिरी में और एक एंगल आपको बताया गया जिसको रिफ्लेक्स एंगल बोले है, और ये रिफ्लेक्स एंगल आपको मेजर होगा बिटवीन 180 डिग्री टू 360 डिग्रीज। तो ये आपको एंगल्स अभी कॉपी कर लीजिए, जैसा ही आप ये आपको समझने आएगा तो ही आप हमारी एक्सरसाइज नंबर 5.2 कर सकते, ठीक है। सो होप यू सॉ द थिंग विच इज एक्सप्लेन्ड बाय मी, जैसा कि मैंने आपको दिखाया था वो आपने देख लिया होगा। देखिए एक्सरसाइज नंबर 5.2 जो मैं आपको अभी थ्योरी पार्ट समझाया प्योरली ज़्यादातर उसी के ऊपर डिपेंड है। तो एक्सरसाइज नंबर 5.2 आप लोगों को खुद अपनी तरफ से करना है, लेकिन इसमें कुछ यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं जो आपके स्क्रीन पे मैं लगाता हूँ, आप देख लीजिए, और बाकी के थ्योरेटिकल जो सवाल हैं क्वेश्चंस हैं आप खुद कर सकते ये बॉक्स के नॉलेज के बेस पे। तो नाउ द टाइम टू सी फ्यू क्वेश्चंस रिलेट फ्रॉम एक्सरसाइज नंबर 5.2। होप यू हैव सॉ फ्यू क्वेश्चंस, नाउ द टाइम टू लर्न लाइक एक्सरसाइज नंबर 5.3। तो एक्सरसाइज नंबर अगर हम 5.3 की बात करेंगे तो तीन चीज़ें आपको मालूम होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। एक वन थिंग है पैरेलल लाइंस, यानी कि पैरेलल लाइंस किसे कहते हैं, और आपको पैरेलल लाइंस सिंपल है, देखिए अगर कोई दो लाइन है एक दूसरे को अगर ऑपोजिट है वो लोग तो ये पैरेलल कहलाएंगे, ये भी पैरेलल कहलाता, ये भी पैरेलल कहलाएगा। नेक्स्ट है परपेंडिकुलर लाइन, यानी कि परपेंडिकुलर लाइंस, यानी कि परपेंडिकुलर लाइंस किसे कहते हैं,
परपेंडिकुलर लाइंस के लिए शर्त क्या है? दो लाइना एक दूसरे में आके टच होना, ठीक है, यानी कि एक दूसरे में आके जुड़ना। तो जैसा कि आप कह सकते हैं यहाँ से यहाँ तक दो लाइन से, तो ये दोनों एक दूसरे को क्या हो रहे हैं, टच हो रहे हैं, यानी कि नॉट टच, परपेंडिकुलर कुछ इस तरीके से रहता है कि दो लाइनों के बीच में से एक लाइन जा रही है, परपेंडिक्यूलर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हम आपको और एक एक रहता, एडजेसेंट रहता, एक एडजेसेंट नाम का एंगल रहेगा, एडजेसेंट, एडजेसेंट लाइंस कहेंगे आप। और एडजेसेंट लाइंस की अगर हम बात करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से रहते हैं, यानी कि ये दो लाइन एक दूसरे से एडजेसेंट है, ये एडजेसेंट लाइन हो गया आपका, ये भी एडजेसेंट लाइन हो गया, तो कुछ इस तरीके से, यानी कि ऐसा जाके ऐसा जाएंगे। यहाँ पे जो एडजेसेंट लाइन है, पैरेलल लाइन है, परपेंडिकुलर लाइन है, इसके एंगल्स भी बनते हैं। तो देखिए कभी भी जो पैरेलल एंगल रहता है वो ज़ीरो रहता है, यानी कि एंगल फॉर्म ही नहीं हो सकता वो, और जो परपेंडिकुलर एंगल होता है हमेशा 90 डिग्री होता है। और एडजेसेंट एंगल डिपेंड करता है उसके लाइंस के अरेंजमेंट के ऊपर, यानी कि अब देखिए अगर ये लाइंस अगर आपको कुछ इस तरीके से रहे तो एंगल कुछ और होगा, अगर इस तरीके से रहे तो कुछ और होगा, या फिर हम परपेंडिकुलर के दो अलग अलग पीसेस कर दिए तो कुछ इस तरीके से रहता। तो ये आपको लाइंस है, इसमें भी सेम आपको, यानी कि एक्सरसाइज नंबर 5.3 में कुछ क्वेश्चंस है, जैसा कि आपको बताया जा रहा, जो वर्टिकल विंडो बार है, जो विंडो का जो एक बार रहता वो कौन सा, यानी कि क्या चीज़ हो सकती, तो जो वर्टिकल विंडो बार होता वो एक दूसरे को परपेंडिकुलर हो सकता। रेलवे ट्रैक क्या हो सकते, रेलवे ट्रैक एक दूसरे को पैरेलल है। द एडजेसेंट एजेस ऑफ डोर, यानी कि डोर के एडजेसेंट, एक सेकंड में डायग्रामेटिकल ही बता देता हूँ मैं आपको। पहला क्वेश्चन का यानी कि कुछ बता रहा है, यानी फर्स्ट वाला जो वर्टिकल बार्स रहते, वर्टिकल बार्स ऑफ विंडो, ठीक है, बार्स ऑफ WINDOW, देखिए कुछ विंडो इस तरीके से रहेगा, ठीक है, जो इसके वर्टिकल बार्स है वो क्या है, वर्टिकल्स बार क्या है, तो वर्टिकल्स बार्स की अगर हम बात करेंगे तो ये वर्टिकल्स बार एक दूसरे के लिए लाइक क्या हो सकते हैं आप, परपेंडिकुलर कह सकते हैं, क्योंकि इधर से इधर जा रहा होने तो ये परपेंडिकुलर टच हो रहा है इसको, तो ये फर्स्ट केस में आप परपेंडिक्यूलर कह सकते हैं आप, ठीक है। उसके बाद रेलवे ट्रैक बता रहा हूँ, सेकंड वाला रेलवे ट्रैक, जैसा कि आपको पता है यहाँ से यहाँ तक ट्रैक्स रहते, यहाँ पे पूरे स्टोन्स रहते, पूरे स्टोन्स स्टोन्स, तो एक दूसरे को क्या है, ये रेलवे ट्रैक पैरेलल है, क्या है, पैरेलल है। उसके बाद नेक्स्ट बोल रहा, द एडजेसेंट एज ऑफ डोर, डोर के जो एडजेसेंट एजेस क्या रहते, वो एडजेसेंट रहते। उसके बाद द लेटर वी, वी लेटर क्या है एक दूसरे के लिए, तो वी लेटर की अगर बात करेंगे तो वी लेटर आपको, यानी उसका जो लाइंस है एक दूसरे के लिए वो लोग यूजुअली वी इस तरीके से लेटर है, तो ये एडजेसेंट हो सकता है, यानी लाइंस एक दूसरे को एडजेसेंट हो रहे हैं। उसके बाद ऑपोजिट एजेस ऑफ ब्लैक बोर्ड, ब्लैक बोर्ड के ऑपोजिट एजेस क्या हो सकते, तो कुछ इस तरीके के आपको क्वेश्चंस 5.3 में बताया जा रहा। और 5.3 में और एक ये बताया जा रहा, ट्रेस द कॉपी ऑफ द सेट स्क्वायर ज्योमेट्री बॉक्स ऑन ए पेपर एंड मेक द परपेंडिकुलर एजेस, यानी कि एक आप क्या करिए, जो कॉपी रहती सेट ऑफ स्क्वायर, जो स्क्वायर्स की कॉपी रहती ज्योमेट्री बॉक्स में, उतार के उसके परपेंडिकुलर एजेस को, यानी कि आपको वेरीफाई यानी पहचानना है। उसके बाद और एक दिया हुआ है आपको, इसका क्वेश्चन मैं स्क्रीन पे लगा देता हूँ और आपको आंसर भी वहीं पे बोल दूंगा। दिस इज़ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर, यू हैव टू नो, आपको मालूम होना चाहिए। जैसा कि आप स्क्रीन पे क्वेश्चन देख सकते हैं, उसके साथ एक डायग्राम भी है। क्वेश्चन क्या है, ए बी सी डी इज रेक्टेंगल, ए सी एंड बी डी आर डायगोनल्स, राइट द पेयर्स ऑफ पैरेलल लाइन, परपेंडिकुलर लाइन एंड इंटरसेक्टिंग लाइन फ्रॉम द फिगर इन सिम्बॉलिक फॉर्म, ए पैरेलल लाइन, बी परपेंडिकुलर लाइन, सी पेयर ऑफ इंटरसेक्टिंग लाइन्स। जैसा कि आप क्वेश्चन तो देख रहे हैं स्क्रीन पे, इसका आंसर मैं आपको बोर्ड पे करवा देता हूँ, ठीक है। ऑल द स्टूडेंट एंड व्यूवर्स, जैसा कि आप थर्ड वाला क्वेश्चन देख सकते हैं, उसमें आपको एक रेक्टेंगल दिया गया था जो ए बी सी एंड डी बताया गया था, फिर उसके दो डायगनल्स बताए गए थे और वो डायगनल्स क्या थे, ए सी एंड बी डी। तो आपको पहला क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहा था पैरेलल लाइन्स क्या है, इसके पैरेलल लाइंस, ठीक है। पैरेलल लाइंस की अगर हम बात करेंगे तो देखिए ए बी पैरेलल रहेगा किससे, डी सी से। पैरेलल के लिए हम ऐसा सिंबल का यूज करेंगे, वैसे ही आपको ए डी जो है पैरेलल रहेगा आपको बी सी से, ठीक है।
ये आपको पैरेलल लाइंस हो गए। नेक्स्ट है परपेंडिकुलर, बताया जा रहा है आपको, ठीक है, परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर से अगर लाइन की बात करेंगे तो यहाँ पे ए डी परपेंडिकुलर है ए बी को, हम देखेंगे ए डी इज परपेंडिकुलर टू ए बी, यानी ए बी को परपेंडिकुलर है। वैसे ही सी बी इज परपेंडिकुलर टू ए बी, जो सी और बी है वो परपेंडिकुलर है किसको, ए और बी को, एक्सेट्रा, और बहुत सारे आपको निकल सकते। पेयर ऑफ इंटरसेक्टिंग लाइन, यानी कि इंटरसेक्टिंग लाइन का पेयर्स बताओ बोल रहा। तो यहाँ पे एक लाइन दूसरे लाइन से मिलने के कहाँ पे जा रही, बी डी क्या हो रहा, इंटरसेक्ट हो जा रहा ए सी को। तो यहाँ पे अगर इंटरसेक्टिंग लाइन की बात करेंगे तो इंटरसेक्टिंग, तो इंटरसेक्ट किसको है, ए सी इंटरसेक्ट है किसको है, बी डी को। तो ये इंटरसेक्टिंग लाइन हो गया, ए सी इज इंटरसेक्टिंग टू बी डी। तो ये सिंपल आंसर है, क्वेश्चन तो आपके स्क्रीन पे ऑलरेडी लगा दिया था, आंसर आप यहाँ से कॉपी कर लीजिए। तो ये हमारा एक्सरसाइज नंबर 5.3 हो गया है। तो अभी ये हमारा यानी कि चैप्टर कंप्लीट हुआ, मेजर्स ऑफ लाइंस एंड एंगल। ये बहुत आसान चैप्टर है, आप रीडर फॉलो करते हुआ ये चैप्टर को कंप्लीट कीजिए। सो दैट्स ऑल अबाउट अवर टुडेज सेशन और टुडेज क्लास, आज का सेशन और आज की क्लास यहाँ पे कंप्लीट। वी विल गोइंग टू कंटिन्यू सेम मैथमेटिक्स फॉर सिक्स क्लास इन आवर नेक्स्ट सेशंस। आई एम सैयद राशिद, यू आर वॉचिंग अहले बैत हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज यूट्यूब चैनल। थैंक यू।